أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شاہنشین مدشریف فرما حضرت مولانا سید شاہ اکبر نظام الدین حسینی و صابری مولانا مسعود حسین مشتہدی صاحب مولانا رحیم الدین انصاری صاحب علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے پروفیسر ڈاکٹر سعود عالم قاسمی صاحب اور دیگر علماء کرام مشائخین عظام مجلس اتحاد المسلمین کے بے رفقا معزز حاضرین اکرام عزیزان ملت بابری مسجد کی شہادت ہو کے 22 سال کا ایک لمبا عرصہ ہو چکا اور اگر ہم اس بات کو سوچتے ہیں کہ ہم سے انصاف نہیں ہوا تو یہ ایک حقیقت ہے اور اس حقیقت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا کہ بابری مسجد کی شہادت کے معاملے میں ہم سے انصاف نہیں ہوا اور جب ہم انصاف کا مطالبہ کرتے ہیں یہ ہمارا مطالبہ صرف ہماری مسلم قوم کے لیے نہیں بلکہ ہم تمام لوگوں کی طرف سے اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں جو ہندوستان میں رول آف لا قانون کی بالادستی کو مانتے ہیں ہم ان تمام لوگوں کی طرف سے اس بات کو کہتے ہیں جو ہندوستان کے سیکولرزم کو اور جو اس ملک کی روح ہے اس کا پلورلزم پر جو لوگ کامل یقین کرتے ہیں رکھتے ہیں یہ بہت ضروری ہے کہ ان تمام لوگوں کا جو مطالبہ ہے اس کو پورا کیا جائے کہ ہم سے انصاف ہونا چاہیے عزیز دوستو سپریم کورٹ میں اپیل دائر کی گئی ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ سپریم کورٹ نے کہا کہ ہائی کورٹ کا فیصلہ ایک عجیب فیصلہ ہے سپریم کورٹ کے الفاظ ہیں کہ دس از اے اسٹرینج ڈیسیشن یہ سپریم کورٹ نے کہا کہ عجیب فیصلہ ہے سپریم کورٹ نے ہائی کورٹ کے فیصلے پر سٹے لگاتے ہوئے کہا کہ بابری مسجد کے مقدمے میں جتنے پارٹیاں تھے فریقین تھے کسی نے بھی پارٹیشن کا مطالبہ نہیں کیا تو کیسے ہائی کورٹ نے پارٹیشن کر دیا میں یہاں پر جلسے عام میں موجود نوجوانوں کے لیے کہہ رہا ہوں ہمارے بزرگ تو بابری مسجد کی تاریخ سے واقف ہوں گے نوجوانوں کے لیے بتانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ 500 سال تک یہاں پر ہم نے نماز پڑھی سجدہ کیا حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کی صدائیں دیں رات کے اندھیرے میں دیوار پر سڑی لگا کر مسجد کے اندر کود کر ممبر رسول کے اوپر مورتیاں رکھی گئیں اور مسجد کے امام کو مارا گیا مؤذن کو مارا گیا اور دوسرے دن یہ بات کو پھیلا دیا گیا کہ اچانک غیب سے یہاں پر مورتیاں دستیاب ہوئیں ایف آئی آر کی رپورٹ میں اس بات کو لکھا گیا جو پولیس نے کمپلین درج کی اس میں لکھا گیا کہ رات کے اندھیرے میں مسجد میں کود کر ممبر رسول پر مورتیاں رکھی گئیں اور پھر 1950 میں ریسیور اپائنٹ کر دیا گیا اور یہ کہہ دیا گیا کہ اب یہاں پر باضابطہ پوجا ہوگی مسلمانوں کا داخلہ ممنوع قرار دے دیا گیا جس جگہ پر ہم نے 500 سال سجدہ کیا نمازیں پڑھی وہاں پر یہ کہہ دیا گیا کہ نہیں اب یہاں پر آپ کا داخلہ ممنوع ہے آپ داخلہ نہیں آپ اندر نہیں جا سکتے 3 پجاریوں کا تقرر کر دیا گیا
और जो वहां के मुकामी अक्सरी तबके के लोग थे उनको आने की इजाजत दी गई कि वो दूर से अपनी पूजा करें। यही सिलसिला चलता रहा। राजीव गांधी साहब के जमाने में ताले खोले गए और कोर्ट में मुसलमानों को इम्प्लीड होने तक नहीं दिया गया। मामूली सी हियरिंग के ऊपर कोर्ट ने फैसला दे दिया। और कितना बड़ा फैसला दिया गया, ताले खोलने का जो कोर्ट ने फैसला दिया मेरे नौजवानों, करीब 40-50 सफात पर मुश्तमिल था। और 86 में कंप्यूटर नहीं थे, टाइपराइटर होते थे। और जाहिर है टाइपराइटर पर टाइप करने के लिए कम से कम 10-12 घंटे की तैयारी करना पड़ता था। मुसलमान दौड़ के गए कि हमको इम्प्लीट करो, इसमें हम हमारी बात सुनो, आप कैसे ताले खोल सकते हैं, और हमको नहीं सुना गया। 1990 में भी वही तमाशा किया गया, नाइंसाफी की गई। और उसके बाद बाबरी मस्जिद को सारी दुनिया के सामने शहीद कर दिया गया। मेरे अजीज दोस्तों, हिंदुस्तान में मस्जिदें बन सकती हैं और बनती रहेंगी इंशाअल्लाह ताला, मगर याद रखो अगर मुल्क को बनाना है तो दोबारा बाबरी मस्जिद को वहां पर तामीर करना पड़ेगा। मुल्क उसी वक्त बनेगा, मुल्क उसी वक्त और ताकतवर बनेगा जब दोबारा उस जगह पर बाबरी मस्जिद की तामीर होगी। यह इंसाफ का तकाजा है। हाईकोर्ट का फैसला गलत है। कोई हाईकोर्ट किसी के मजहबी फेद के ऊपर, उनके जज्बात के ऊपर फैसला नहीं दे सकता। और हैरत की बात तो यह है कि तीनों जजेस ने इस बात को माना कि वहां पर मूर्तियां दस्तिया अचानक वहां पर नहीं आई बल्कि उनको रखा गया, मगर उसके बावजूद भी कोर्ट ने कहा कि यह आस्था का मामला है, इसीलिए हम इसको पार्टीशन देते हैं कि इतना हिस्सा इनको, इतना हिस्सा इनको, इतना हिस्सा हमारे को। अगर 6 दिसंबर को बाबरी मस्जिद शहीद नहीं होती तो फिर यह हाईकोर्ट क्या फैसला देता? अगर मस्जिद वहीं पर रहती तो फिर क्या फैसला देती हाईकोर्ट? और हमसे कहते हैं कि आपका इतना हिस्सा, आपका उनका हिस्सा, इतना इनका हिस्सा, इतना। हर वक्त हर मोड़ पर मुसलमानों से धोखा किया गया। जिस वक्त मूर्तियां रखी गई, उस वक्त उस जगह का कलेक्टर, यूनाइटेड प्रोविंस का एक कलेक्टर था नायर, ये पूरा साजिश में मुलविस था। पुलिस को मिलाकर, वहां के मुकामी लोगों को मिलाकर इस तरह की हरकत की गई। और अगर आप पढ़ेंगे जीबी पंत और सरदार पटेल के खत को पढ़ेंगे कि जिस तरह सरदार पटेल ने जीबी पंत को, उस वक्त के चीफ मिनिस्टर थे सरदार पटेल, ने लिखा कि हां यह मसला जरा नाजुक मसला है, यह आस्था का मसला है और हम ताकत के जरिए इस मसले को हल नहीं कर सकते। यह सरदार पटेल के अल्फाज हैं उस खत में जो जीबी पंत को लिखा गया। और आज सरदार पटेल के नाम से बड़ी बड़ी बातें की जाती हैं। हमारा मानना यह है कि सरदार पटेल फिरका परस्त थे, सरदार पटेल कम्युनल थे। और अगर कोई सरदार पटेल के उन खतों को पढ़ेगा जो जीबी पंत को लिखे, जिसमें सरदार पटेल को कोई हक नहीं है कि वो लिख रहे हैं कि मुसलमान अपनी नई लॉयल्टीज यानी हिंदुस्तान की जो वफादारी है उस पर एडजस्ट हो रहे हैं, किसने हक दिया सरदार पटेल को हमारी वफादारी पर शक करने के लिए? हिंदुस्तान में जब टुकड़े दो टुकड़े किए गए तो हम पाकिस्तान नहीं गए, हमने कहा नहीं, ये हमारा वतन अजीज है। मगर ये सोच थी हिंदुस्तान के उस वक्त के पहले वजीर दाखिला की। आज बड़ा चढ़ाकर पेश किया जाता है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल, जीबी पंत का जो खत है मैं चैलेंज कर रहा हूं। और जीबी पंत ने कहा कि सरदार साहब आपने हमेशा मेरी मदद की, आपके इस खत से मुझे बड़ी हिम्मत मिली। मेरे अजीज दोस्तों, हमको ये जंग लड़ना है। सुप्रीम कोर्ट में इंशाअल्लाह ताला हम पूरी जुस्तजू और जदोजहद के साथ, मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड इस मुकदमे की पैरवी कर रहा है और इंशाअल्लाह ताला हमको अल्लाह की जात से उम्मीद है कि अल्लाह सुबहाना व तआला हमसे इंसाफ करेगा।
ये अल्लाह के घर का मामला है, ये हमारा घर का नहीं है, अल्लाह का घर है। और यकीनन जो बड़े बड़े शंकराचार्य जाकर लखनऊ में किसी मौलाना से मुलाकात किए, हम उन मौलाना से कहना चाहेंगे, किसने हक दिया आपको बात करने का? आपकी जाती मिल्कियत है ये? कौन है शंकराचार्य ये जो आकर हमसे कह रहा है कि मस्जिद के बारे में बात करेंगे? हम हरगिज बात नहीं करेंगे शंकराचार्य, तुम कहां कहीं के शंकराचार्य हो। हम यकीनन उस मौलाना की बात को भी कबूल कर नहीं करेंगे अगर वो बात करेंगे। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने एक फैसला लिया कि मस्जिद के ऊपर अब कोई बात नहीं होगी, सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार करेंगे। और अगर मरकजी हुकूमत विश्व हिंदू परिषद आरएसएस को खुश करने के लिए अपने चमचों को इस्तेमाल करेगी तो याद रखो हिंदुस्तान की आवाम उसको कभी माफ नहीं करेगी। हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार करेंगे। हम भी देखना चाह रहे हैं कि हमसे इंसाफ होगा नहीं होगा। हिंदुस्तान में जहां पर महात्मा गांधी का कत्ल एक बहुत बड़ा अलमिया है, दिल्ली के सड़कों पर सिखों का उनके सरों को काट कर उनको मार देना यह बहुत बड़ा अलमिया है, गुजरात की सरजमीन पर मुसलमानों के खून की होली खेलना यह बदनुमा दाग, वहीं पर बाबरी मस्जिद की शहादत हिंदुस्तान की पार्लिमानी जमहूरियत पर एक बहुत बड़ा दाग। और यह काम उन लोगों ने किया जो कहते थे कि बाबरी मस्जिद एक धब्बा है हमारे लिए। मेरे अजीज दोस्तों, इख्तदार की कुर्सियों पर लोग जाकर बैठ गए, दो पार्लियामेंट की सीट से 116 तक चले गए। आज हिंदुस्तान पर इख्तदार पर वो लोग बैठे हुए हैं जिन्होंने बाबरी मस्जिद को शहीद किया। जिन लोगों ने बाबरी मस्जिद को शहीद किया वही सोच ने महात्मा गांधी का कत्ल किया, वही सोच ने दिल्ली के सड़कों पर सिखों का कत्लेआम किया, वही सोच ने अहमदाबाद की सरजमीन पर एहसान जाफरी का कत्ल किया। आज आपको और हमको मिलकर अपनी मस्जिद को आबाद करना है। और कुरान करीम में अल्लाह सुबहाना व तआला इरशाद फरमाता है कि अल्लाह के घरों को वही लोग आबाद रखते हैं जो अल्लाह पर और आखिरत पर पूरा यकीन रखते हैं और अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरते। तो मेरे नौजवान साथियों, मेरे बुजुर्गों, मेरे अजीज दोस्तों, जरूरत इस बात की है कि हम अपने मस्जिदों को आबाद रखें। जो कौम अपने मस्जिदों को आबाद रखेगी अल्लाह उनको रिज़्क देगा, अल्लाह उन पर रहम करेगा, अल्लाह उनको पुले सिरात पर बिजली की तरह गुजार देगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस शरीफ में इरशाद फरमाया कि जिस मुसलमान का दिल मस्जिद में अटका रहता है क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श के साए के सिवा किसी का साया नहीं होगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन सात लोगों की निशानदेही की कि ये सात लोग उस दिन जिस दिन कोई साया नहीं होगा सिवा अल्लाह के अर्श पे, उस सात लोगों में वो लोग भी होंगे जिनका दिल हमेशा मस्जिद में अटका रहेगा। तो अपने मस्जिदों को आबाद करो। याद रखो, अगर हम मस्जिद में जाते हैं तो हदीस शरीफ में आया कि हम अल्लाह के मेहमान हैं। मस्जिद में जाओ, मस्जिद को आबाद करो। अगर तुम इस सर्दियों में रात के अंधेरे मस्जिद को जाओगे, याद रखो नौजवानों, हदीस में आया कि तो एक नूर तुम्हारे साथ होगा। रात के अंधेरों में जो मस्जिद को जाते हैं एक नूर उनके साथ होगा हशर के मैदान में। जो सर्दियों में मस्जिद को जाते हैं आका ने फरमाया कि जिन्नात से दूर रहेंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से मस्जिद में बलगम था उसको साफ किया। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कई हदीस है कि एक मर्तबा एक खातून नजर नहीं आई जो मस्जिद को साफ करती थी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि कहाँ है वो, बहुत दिन से नजर नहीं आई। तो सहाबा इकराम ने फरमाया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसका इंतकाल हो गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे क्यों नहीं बतलाया गया? और आखा ने फरमाया कि मुझे उसकी खबर बताओ। वहां पर रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए और नमाज जनाजा पढ़ा। अजीजा ने मिल्लत इस्लामिया, मेरे नौजवानों, मस्जिदों को आबाद रखो।
ये जलसे को मुनाकिद करने का मकसद ये भी है कि आपको बताया जाए कि हाँ मस्जिद तो शहीद हुई मगर जो मस्जिदें आबाद हैं, जो मस्जिदें हैं उनको आबाद रखो। ये नहीं है कि आज जलसा ख़त्म होगा और सुबह में मैं फजर को नहीं उठूंगा। यहाँ पर तो बड़े बड़े जज्बात में तुमने नारे लगाए कि बाबरी मस्जिद बना कर रहेंगे, मगर महल्ले की मस्जिद तुम पर हंस रही है कि अब मैं देखती हूँ कि सुबह में कौन मेरे पास नमाज पढ़ने आता है। अगर आज तुम्हारे दिल में मस्जिद बाबरी मस्जिद बनाने का अजम और हौसला है, और मुझे पूरा यकीन है कि हमारे दिलों में अजम और हौसला है और इंशाअल्लाह ताला इस अजम और हौसले को हम अपनी नस्लों में मुंतकिल करेंगे, मेरे अजीज दोस्तों अपनी मस्जिदों को आबाद करो। ये दुनिया क्या है, ख़त्म होने वाली है। अगर मस्जिदों को आबाद करने की हम बात करेंगे तो मस्जिद को जाकर बैठेंगे नहीं, मगर किसी बालखां कानखां के पास शादी होगी तो जाके होटल के पास ठहर जाएंगे। उन्हें आता शायद वो कानखां को देखूंगा मैं, क्या देखना है, क्या देखना है। अल्लाह के घर में अगर तुम जाकर बैठते तो अल्लाह तुम्हारी मेजबानी करता, तुम अल्लाह के घर में जाकर बैठते तो अल्लाह तुम्हारा मेजबान होता, तुम सुबह शाम अल्लाह के घर में जाकर बैठते तो अल्लाह तुम्हारे लिए जन्नत में काला मुखाम तुम्हें कता करता। मगर हमारा मिजाज ग्रामी यह है कि नहीं, किसी दीवाने के पास कुछ हो रहा है तो मैं जाकर खड़े हो जाऊं। नहीं मेरे अजीज दोस्तों, हंसने की बात नहीं है। जब बात आई तो मैं ये भी कहना चाह रहा हूं कि हमारी एक बहन ने कुछ कह दिया, एक बात, तो हमको कोई अख्तियार नहीं है कि हम अपनी उस बहन को जलील और रुसवा करें। हमारी एक बहन ने कुछ कह दिया उस शख्स के बारे में कि हाँ इंतजार कर रहे हैं फुलां जो भी, मगर इसका यह मतलब नहीं है कि हम ये कहें कि उस हमारी बहन ने कहा कि मेरा ताल्लुक उस महल्ले से है। यकीनन वो महल्ला गयूर मुसलमानों का है, मगर इसका यह मतलब नहीं है कि हम अपनी बहन की तौहीन करें। याद रखो, अगर तुम किसी को जलील करोगे तो यह तरीका नहीं है दीन की दावत देने का। हमको कहना चाहिए हमारी बहनों से कि देखो दीन इस्लाम, उनको बताओ और कहो कि जिसने सबसे पहले दीन इस्लाम को कबूल किया वो खातून थी, वो उम्मत की मां थी। जो सबसे पहले हाफिज कुरान थी वो हमारी उम्मत की मां थी। जिसने अल्लाह की राह में सबसे पहले अपनी जान की कुर्बानी दी वो खातून थी। अगर तुम ये कहकर अपनी उस बहन से कहोगे कि देखो ये तुम्हारी कुर्बानियां हैं और तुम कहां जा रही हो, याद रखो अगर तुम किसी को जलील करोगे YouTube पर अपने गंदे गालियों को डाल करके फुला ऐसा थी, उन्हें वहां गई थी, याद रखो ये काम आने वाला नहीं है, कारामत साबित नहीं होगा, बल्कि तुम उस अपनी बहन को दूर कर रहे हो दुनिया से। मत करो हरकत, ये मत करो। याद रखो तुम्हारे चंद अल्फाज, तुम्हारी गालियां हमारी बहनों का दिल तोड़ रही हैं। क्यों नहीं तुम YouTube पर, क्यों नहीं तुम उन नौजवानों के बारे में कहते जो वहां पर खड़े हुए थे, क्यों नहीं तुम कहते, मगर एक बच्ची है तो तुम्हारा को हक नहीं पहुंचता कि तुम उसके बारे में कहते जाओ। याद रखो सब बराबर हैं। यकीनन हमारी जिम्मेदारी है हमारी माँ और बहनों पर, मगर अगर तुम गुनाह करोगे तो वो अच्छा है और बच्ची करेगी तो गलत है। और मैं उस बच्ची से ज्यादा उसके घर वालों को जिम्मेदार ठहराता हूं। अगर घर में माँ और बाप, घर का माहौल दीनी होता, वहां पर ये कान खां बाल खां हीरो नहीं होते बल्कि सहाबा और औलिया अल्लाह हीरो होते तो बच्ची सही राह पर जाती। गलती उस घर के मर्दों की है कि जिन्होंने वहां पर एक दीनी माहौल को नहीं पैदा होने दिया। अगर दीनी माहौल वहां पर पैदा होता तो यकीनन कोई गलती नहीं होती। मेरे अजीज दोस्तों अपनी फिक्र करो, अपनी फिक्र करो नौजवानों, कि आज तुमको और हमको कल अल्लाह को जवाब देना है। डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। और फिर सियासी माहौल तो यह है कि यहां पर कांग्रेस पार्टी का एक जलसा हुआ, मोहतरम दिग्विजय सिंह साहिब तकरीर में कहा कि असदुद्दीन अकबरुद्दीन दो नाग सांप हैं।
क्या करेंगे दिग्विजय सिंह साहब, आप जहरीले सांपों के लिए तो हमको जहर बनना पड़ता ना। 65 साल से आप हमको डसते आए, 65 साल से आप हमको डसते आए दिग्विजय सिंह साहब, अब हमारा जहर कैसा दिखा आपको? पसंद आया नहीं आया, ये तो ट्रायल है खाली, अभी देखते जाइए आगे होता है क्या। दिग्विजय सिंह साहब, बड़ी इज्जत से कह रहा हूं, आप हमको ये बात बता दीजिए, मैं ये बात नहीं कहता था, मगर आपकी मौजूदगी में हमारे मरहूम कायद सालार मिल्लत को गाली दी गई, मरहूम कायद सालार मिल्लत को बुरे अल्फाज में गाली दी गई। मैं गाली नहीं दूंगा, मैं गाली का जवाब गाली से नहीं दूंगा दिग्विजय सिंह साहब, मैं सिर्फ आपसे इतना पूछना चाह रहा हूं, क्या आपके मरहूम वालिद बुजुर्गवार हिंदू महासभा के एमएलए थे नहीं थे? क्या आप अपनी जवानी में हिंदू महासभा के लिए काम करे नहीं करे? बाद में आप कॉरपोरेटर बने, बाद में 77 में एमएलए बने, मगर आपके डैडी हिंदू महासभा के एमएलए थे नहीं थे? दूसरी बात, ये इल्जाम हम पर कि हमारे एमएलए महाराष्ट्र में असेंबली में नहीं थे, मैं चैलेंज कर रहा हूं मोहतरम दिग्विजय सिंह साहब को कि प्रूफ पेश कर दो आप भी, हवाई फायरिंग मत करो भरमार की बंदूक से, हमारे पास बड़ी ताकतवर बंदूक है, हमारी जबान है, और जब हम जबान खोलते तो हिंदुस्तान के बड़े बड़े लीडरों की नींद हराम कर दी हम। ये हमको बता दो आप कि क्या हमारे एमएलए महाराष्ट्र की असेंबली में थे नहीं थे? अगर प्रूफ है तो पेश करो, झूठ का सहारा क्यों लेते आप? हैदराबाद में कहते हैं खलील खां फाख्ते उड़ाना, फाख्ते उड़ाना छोड़ो दिग्विजय सिंह साहब, और अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो हम अपने एमएलए से कहेंगे कि स्पीकर महाराष्ट्र के पास एक पिटीशन दी जाए प्रिविलेज मोशन की कि एक शख्स कह रहा है कि हम असेंबली में नहीं थे, इसकी तहकीकात करवाई जाए। इम्तियाज जलील वारिस पठान बैठे हुए, दो सीट जीते दिग्विजय सिंह साहब, आपका पेट क्यों खराब हो गया? दो जीते, सब परेशान, दो जीते, अरे अरे अगर आप अच्छे होते तो हम जाते भी नहीं थे वहां पे, क्योंकि आपने जुल्म किया, नाइंसाफी की। तीसरी बात, दिग्विजय सिंह साहब, मध्य प्रदेश में 3 बार आपकी हुकूमत क्यों हार गई? क्यों वहां पर बीजेपी कामयाब हो गई? क्या वो भी हमारी जिम्मेदारी है? क्या आपके घर में भैंस दूध नहीं देंगी तो मैं जिम्मेदार हूं? तुम्हारे घर में अगर मुर्गी अंडा नहीं देगी, मुर्गा सुबह सुबह नहीं पुकारेगा तो क्या मंजलिस उस पर कुछ जादू कर दी? इतने साल से बीजेपी वहां पर क्यों गवर्नमेंट बना रही है, जवाब दीजिए। मध्य प्रदेश में दिग्विजय सिंह साहब, आखिरी मर्तबा मुस्लिम एमपी कब बना था? आप अपनी जबान से बोल दो, आइंदा जब हैदराबाद को आएंगे, इसका जिम्मेदार मैं हूं। मध्य प्रदेश में कब बना आखिरी मुस्लिम एमपी, आप ही बता दो अपनी जबान से। आप बड़े ताकतवर हैं, आप ठाकुर हैं ना, हम गरीब हैं, आप ठाकुर हैं, बताओ ठाकुर साहब आखिरी बार मध्य प्रदेश में मुसलमान एमपी कब बना था? ये सवाल मेरे आपसे हैं, आप जवाब देंगे तो फिर और सवाल करेंगे, हम रुकने वाले नहीं हैं। अब याद रखो, जो बोलेगा उसके खिलाफ हम बोलेंगे, जो पूछेगा उसका जवाब देंगे। याद रखो, कोई अच्छे बड़े की तमीज नहीं करेंगे। तुम अगर यह समझ रहे हो
कि तुम फुला 30 मार खा हो, तुम फुला हो, हमारे नजरों में तुम्हारी कोई कदर मंजिलत नहीं है। तुम इज्जत से बात करोगे, इज्जत से बात करेंगे। तुम आंख निकाल कर डराओगे तो याद रखो, आस्तीन नहीं चढ़ाएंगे, तुम्हारे गिरेबान से हम खेलने को तैयार हैं। ये मत समझो वो जमाना जा चुका कि हमको बच्चों की तरह समझा समझा कर बिठा देना। 65 साल मुसलमानों को अगर किसी ने धोखा दिया तो तुमने दिया दिग्विजय सिंह, तुमने दिया। कहां है तुम्हारी हुकूमत? महाराष्ट्र चलो मेरे साथ दिग्विजय सिंह, मैं तुमको बिठाऊंगा एलोरा आर्म्स हॉल केस के उन खानदान वालों के सामने जिनके 8 साल से उनके बच्चे जेलों में हैं, जिसकी मां के सामने तुम बैठ नहीं सकोगे। अगर हमने उनके मुतालबा इंसाफ का मुतालबा किया तो क्यों तकलीफ पहुंची आपको? और फिर अफसोस इस बात का है दिग्विजय सिंह साहब कि कोई गुजरात का एक खुर्शीद अहमद है, मरहूम खायद सालार मिल्लत को गाली, ये कौन सा खुर्शीद है? यहां के तुम गाली दे रहे दो, मगर तुम में अगर जरा हिम्मत है, इंसानियत जिंदा है तो जाकर जकिया जाफरी से तुम्हारी पार्टी से पुरसा भी दो उसको। कांग्रेस पार्टी से अब तक कोई जकिया जाफरी को पुरसा नहीं दिया। गुजरात में कब बना था मुस्लिम एमपी मुझे बताओ, इसका जिम्मेदार कौन है? मरहूम खायद सालार मिल्लत को गाली देने से कोई सालार मिल्लत की शख्सियत में या उनकी मकबूलियत में या उनके मुकाम में कोई फर्क आने वाला नहीं है। अगर कोई गधा पागल आसमान की तरफ देखकर थूकेगा तो थूक उसी के चेहरे पर गिरेगा। मगर मरहूम खायद ने जो काम किया, ये जो बिल्डिंग है मेरे अजीज दोस्तों, ये मरहूम खायद की अल्लाह से मोहब्बत की निशानियां, इसमें मरहूम खायद की खून पसीना शामिल है। कभी वक्त मिले तो अकबर निजामुद्दीन हुसैनी साबरी से पूछना कि कितने रातें कितने दिन परेशानियों में गुजार गुजार कर इन तमाम चीजों को कायम किया। और तुम समझ रहे कि ऐसे ही कोई सालार बन जाता है? रोको अपने लोगों को, इख्तलाफ करो हमसे, मुखालिफत करो, ये तुम्हारा जमहूरी हक है मर आदाब के दायरे में रहकर। और फिर हमको ये बताओ कि फिर मोहम्मद अली शब्बीर कामारेड्डी से क्यों हारे? मैं जिम्मेदार, हम तेलंगाना की हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि मोहम्मद अली शब्बीर साहब को उनकी सिक्योरिटी हवाले की जाए। गलत कर रहे हैं, अगर उनकी सिक्योरिटी मिलना चाहिए। उन पर 2 बार नक्सलाइट्स ने हमला किया। दिग्विजय तो नहीं पूछे होंगे शब्बीर साहब की सिक्योरिटी के लिए, हम कह रहे हैं कि सिक्योरिटी मिलना चाहिए उनको। यहां से कोशा महल से जो आपका कैंडिडेट हारा, हम जिम्मेदार उसके। खैरताबाद से आपका कैंडिडेट हारा, हम जिम्मेदार। तेलंगाना देने के बाद तुमको इख्तदार नहीं मिला तो मैं जिम्मेदार, सब चीज का जिम्मेदार मैं हूं। फिर आप क्या हैं? आप क्या कर रहे थे? आप उत्तर प्रदेश गए दिग्विजय, वहां पर बुरा हाल। अब आप यहां पर आए, यहां पर बुरा हाल, ठीक है रही आप। और आपसे हम कह रहे हैं कि अंबरपेट की सीट पर हर बार मुकाबला होगा, उस वक्त तक मुकाबला होगा जब तक हम अंबरपेट की सीट पर कामयाबी हासिल नहीं करेंगे। कुछ भी हो जाओ, कोई पुकार लो, हमको नाक सांप बोलो, क्या क्या तुम बोलना चाह रहे बोलो, हमको उसकी परवाह नहीं है। हम अल्लाह को जवाब दे हैं, अल्लाह जानता है हमारी नीयत क्या है। असद अकबर 2 नाक सांप है, आप क्या हैं? मिट्टू बेटे हैं, तोते हैं। ये ऐसे तोते हैं कि मैं बचपने में देखता था, हम लोग स्कूल में जाते थे बस में तो चौरस्तों पर, आज बंद हो गया, एक जमाने में रोड के कोने पे एक बैठा रहता था तोते को लेके, और इनकी तरह के लोग जाके बोलते थे जरा मेरी भविष्यवाणी बता दे, तो तोता जो है कार्ड निकाल के बोलता था, उसको ने देख के बोलता था ये वो तोते हैं।
मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के खिलाफ आइए, कौन रोक रहा है आपको? हम क्या मुकाबले से डरने वाले नहीं हैं? याद रखो दिग्विजय सिंह, अल्लाह के फजलो करम से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके तुफैल में औलिया अल्लाह की दुआओं की वजह से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने तूफानों में चिराग जलाने का हुनर हमने सीख लिया। हमने तूफानों में चिराग जलाने का हुनर सीख लिया है, इसीलिए सीखा है कि किसी औलिया अल्लाह के आस्थाने पर यह कहा जाता है कि एक चिराग और जला। हमने तूफानों में चिराग जलाने का हुनर सीख लिया है। अजीजाने मिल्लत, आज हिंदुस्तान के कोने कोने से लोग कहते हैं कि आओ, तो लालू प्रसाद यादव को तकलीफ हो गई, मालूम हुआ कि उनकी भैंस ने इनकार कर दिया कि नहीं, दूध नहीं देंगे। बताइए आप कि लालू ने अपने स्टाइल में कहा कि ए साहब, लालू साहब आप बोलते थे कि जब तक समोसे में आलू रहेगा लालू रहेगा, अब कहां गया समोसा, कहां गया आलू? हमारे पीछे क्यों पड़े हैं आप? बिहार तो मेरे कैलकुलेशन में नहीं था, ठीक है, अब इंशाअल्लाह ताला बिहार को भी जाएंगे, सीमांचल का जो इलाका है लालू जी बड़ा अच्छा है, मुझे बहुत अच्छा लगता है, वहां आऊंगा मैं, आके वहां पर भड़काऊ भाषण ही दूंगा मैं। हमको बदनाम कर दिए, हेट स्पीच हेट स्पीच। आप लोग तो कव्वाली का प्रोग्राम करते ना, सीमांचल में आऊंगा इंशाअल्लाह ताला, कोशिश करेंगे, बिहार की आवाम को हम पसंद आए पसंद आएंगे, नहीं आए छोड़ देंगे हमारे को। हमारे मेहमान अलीगढ़ से आए हुए हैं, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में बीजेपी को अचानक ख्याल आया महाराजा महेंद्र प्रताप का। यकीनन महाराजा महेंद्र प्रताप अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अलमनाई हैं। अफगानिस्तान में बैठकर उन्होंने हिंदुस्तान की हुकूमत बनाई, बहुत बड़े मुजाहिद आजादी थे, हम उनकी इज्जत करते हैं, मगर अचानक बीजेपी को महाराजा महेंद्र प्रताप कैसे याद आ गए? अगर ये बात है तो हम अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर से मुतालबा करते हैं कि निजाम दखन ने, विखार उल मुल्क ने, इस सरजमीन से निजाम दखन ने 1,00,000 रुपये दिए थे। असदुद्दीन ओवैसी भी आकर पूछेगा मनाओ उनकी सालगिरह। बनारस की हिंदू यूनिवर्सिटी को निजाम ने 5,00,000 रुपये दिए थे, कहां गए 5,00,000? क्या बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में निजाम ने जो कहा था कि हैदराबाद हॉस्टल बनाओ, क्या बनाए आप? मकसद यह है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के अखिलेती किरदार को खत्म किया जाए, रिजर्वेशन का एक बाहु खड़ा किया जाए, और वहां पर ये देख नहीं सकते कि हजारों की तादाद में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में मुसलमान बच्चे तालीम याफ्ता होकर निकल रहे हैं। और मेरे अजीज दोस्तों, अफसोस तो मुझे यह होता है कि एक टीवी पर किसी ने व्हाट्सएप पर मुझे क्लिप भिजाई कि रामपुर में मुलायम सिंह यादव साहब की सालगिरह मनाई गई, 75 साल की सालगिरह में 75 फीट का केक। सुभान अल्लाह, केक काटे नेताजी, काट के चले गए, उसके बाद समाजवादी पार्टी के लोग कूद रहे, एक ये हाथ में ले रहा, एक वो हाथ में ले रहा, लोग टीवी वाले ने पूछा क्या कर रहे आप, तो उन्होंने केक खा रहे। अरे नादीदे को मलिदा मिला तो फातिहा देने को मुल्ला नहीं मिला, तुम केक के ऊपर गिर रहे हो, तुम क्यों केक पे गिर रहे हो? तुम केक पर मत गिरो, उस नबी के कदमों पे गिरो। आबे कौसर पीना है नहीं है,
दुनिया के सामने क्या नजारे पेश कर रहे हैं कि नहीं केक खाना है, नेताजी छोड़ के गए केक खाना है। नहीं मेरे नौजवान साथियों, हम किसी के दस्तरखान का छोड़ा हुआ खाना नहीं खाएंगे। हम अपनी मस्जिद बनाएंगे, हम अपने मसाइल कॉल करेंगे, हम अपना केक बनाएंगे, हम अपना इंशाअल्लाह ताला केक बनाएंगे, हम अपने इज्जत के मेहनत के रोटी से अपने घर को चलाएंगे। 75 फीट के केक की हमको जरूरत नहीं है, हमको हिंदुस्तान की सियासत में अपना हिस्सा चाहिए, उत्तर प्रदेश की सियासत में हमको अपना जायज हिस्सा तलाश करना है। खाओ जितना खाना है, लूटो मुलायम सिंह यादव साहब, चिराग भड़कने, चिराग बुझने से पहले यह भड़कना है, भड़को और हम आएंगे इंशाअल्लाह ताला मजलिस इत्तेहाद उल मुस्लिमीन उत्तर प्रदेश के 15-18 जिलों में अब तक अपनी शाखें कायम कर चुकी हैं। तुम नहीं रोक सकते मुझे, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार तुम नहीं रोक सकते हमको इंशाअल्लाह ताला उत्तर प्रदेश हम जाएंगे। उत्तर प्रदेश में हम मजलिस इत्तेहाद उल मुस्लिमीन के परचम को बुलंद करेंगे। उत्तर प्रदेश में मुजफ्फरनगर की जो हमारी बहनों की अस्मत रेजी की गई उनके इंसाफ का मुतालबा करेंगे। उत्तर प्रदेश के 18% मुसलमानों के रिजर्वेशन का मुतालबा करेंगे। उत्तर प्रदेश के जेलों में जो मुसलमान नौजवान जेलों में उनकी रिहाई का मुतालबा करेंगे। जमहूरियत है, किसी की बाप की जागीर नहीं है। उत्तर प्रदेश मजलिस जाएगी, जमहूरी तौर पर हिस्सा लेगी जदोजहद में। अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह हमको वहां पर भी कामयाब करेगा। और मेरे अजीज दोस्तों, मुलायम सिंह यादव साहब बोलते ये बुरखा नहीं पहनना कहते, ये बैकवर्ड है, आउटडेटेड है। मुलायम सिंह यादव साहब का स्टेटमेंट है। मैं मुलायम सिंह यादव साहब से कहना चाहूंगा, ठीक है आप एक और ऐलान कर दो कि मुझे बुरखा पोश खवातीन की ओट भी नहीं चाहिए। चैलेंज कर रहा हूं मैं आपको, करो। अजीब और गरीब उत्तर प्रदेश की सियासत, 18% मुसलमान, 80 पार्लियामेंट की सीटें, एक भी मुसलमान नहीं। दिग्विजय सिंह साहब कौन जिम्मेदार है? मुलायम सिंह यादव के 5 MP, पांचों के पांचों उनके खानदान के। मुलायम सिंह यादव, उनकी बहू, उनके भाई का बेटा, उनके भाई का पोतरा, हमा खानदान आफ्ताबस्त, और पूरे के पूरे यादव, और मैं कम्युनल। वाह, पूरे 5 के 5 एक ही फैमिली के, एक ही कास के, और फिर आप बोल रहे कि ऐसा करेंगे। ये इन लोगों की गलतियों की वजह से बीजेपी को फायदा हुआ। अगर ये लोग अच्छे होते तो बीजेपी तागे नहीं बढ़ती। ये लोग हमको डराते रहे कि हमको वोट डालते रहो, हम रोकेंगे। औरंगाबाद में डॉक्टर गफ्फार खादरी के खिलाफ एक बहुत बड़े अखबार के एडिटर, कांग्रेस के 15 साल के मेले थे, उन्होंने अपने जलसे में कहा अगर मैं हारूंगा तो RSS आ जाएगी। तो औरंगाबाद के नौजवानों ने कहा कब तक डराता अंधे देखेंगे, ये कब तक डराएंगे आप हमको। अब ये डराने के दिन चले गए। आज का नौजवान तुम्हारे डराने से डरने वाला नहीं है। अगर कोई हिंदुस्तान के एस्पिरेशनल इंडिया की बात करता है तो हमारे भी एस्पिरेशंस हैं, हमारे भी एस्पिरेशंस हैं, हमारे नौजवानों की भी उम्मीदें हैं जो तुम पूरा नहीं कर पा रहे हो। मजलिस इत्तेहाद उल मुस्लिमीन इंशाअल्लाह ताला उसको पूरा करेगी। और मगरबी बंगाल में तकरीर करते करते कोलकाता में तकरीर रोक दिए, अजा हो रही थी बोल के, अच्छा किए। मगर सवाल ये पैदा होता है, हम जिस जगह पर मस्जिद में नमाज पढ़ रहे थे उसको शहीद कर दिया आप, अजा हुई तो रुक गए आप। अब हम आपको दावत दे रहे हैं दारुसलाम के इस डाइस से, असउद्दीन ओवैसी आपको दावत दे रहा है, जब आप अजा के लिए रुक गए तो एक और कदम बढ़ाकर कह दो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तुमको तुम्हारा नाम शाह है ना, तुम दोनों जहां की तुमको कामयाबी मिल जाएगी।
अजा हुई तो रुक गए, चलिए दिल पर तो हक ने दस्तक दी ना। बंगाल में, मगरबी बंगाल में हमारे मदरसों को दहशत गर्दी के अड्डे करार दिया जा रहा है। बंगाल, मगरबी बंगाल में मदरसों को बदनाम किया जा रहा है। ये मदरसे है दहशत गर्दी के अड्डे नहीं है आरएसएस बीजेपी वालों। हमारा बांग्लादेश से क्या करना है, क्या करेंगे बांग्लादेश से, हमको हिंदुस्तान से मतलब है। मेरे अजीज दोस्तों, ये तमाम चीजें आपके सामने हैं। महाराष्ट्र में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुबहाना व तआला ने बहुत बड़ा करम किया, फजल किया। कांग्रेस वालों को मैं कहना चाहूंगा कि अपना महासेवा करो। ये हर छोटी बड़ी चीज को, मजलिस को कम्युनल कम्युनल कहना छोड़ दो। महाराष्ट्र में 60 लाख मुसलमानों की पोलिंग हुई, 60 लाख मुस्लिम वोट पड़े, 1 करोड़ वोटर लिस्ट में नाम है। 60% की पोलिंग हुई, 60 लाख पड़े। मजलिस के कुल 24 उम्मीदवारों को 5,24,000 के वोट पड़े। ये मैं दिग्विजय सिंह साहिब के लिए भी कह रहा हूं। 5,24,000 पूरे मेरे हैं मुसलमान वोट, 55 लाख कांग्रेस दिग्विजय सिंह। तुम इतने नाशुक्र गुजार हो कि तुम ये भी नहीं कहते कि हमको मुस्लिम वोट मिले। अब मैं आपसे वादा कर रहा हूं, ये दो नाक सांप तुम हमको बोले ना, आप 55 लाख हम लेंगे अब इंशाअल्लाह ताला। इन्हों नाक सांप बोलते, शिवसेना बोलती, जहर फैला रहे पूरे। एक हो गए मनम मनम बकटी। हमारी मुखालिफत में चलो अच्छा है, आप लोग मिल तो गए। हम शुरू से कह रहे थे कि तुम एक ही हो, तुम एक ही, हम शुरू से कह रहे थे, मगर हमारी मुखालिफत में कम से कम आप एक हो गए। अच्छा, एक हो जाओ। हम डरने घबराने वालों से नहीं है, मुकाबला करेंगे। यकीनन हम आरएसएस बीजेपी से मुकाबला करते आए हैं और करते रहेंगे। हमारे मुल्क का वजीर आजम है मगर मुकाबला करेंगे। वजीर आजम से हम यही कहेंगे कि वजीर आजम साहब, आप हिंदुस्तान के वजीर आजम हैं, आपके लिए दस्तूर हिंद, हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन सबसे अजीज तरीन चीज होनी चाहिए। मगर हमारे वजीर आजम बंबई में, मुंबई में रिलायंस के दवाखाने के इफ्तिताह में कहते हैं कि देखिए कितना कनेक्शन है। बाबरी मस्जिद का फैसला आया तो हाई कोर्ट ने कहा कि हां 5,001,000 जितने भी साल पहले उन्हें पैदा हुए थे। यहां पर वजीर आजम ने कहा कि हां हमारे महाभारत में वो फुल मां के बगैर पैदा हुए थे तो स्टेम सेल रिसर्च था, मां के बगैर पैदा हुए तो स्टेम सेल रिसर्च था। वजीर आजम बोले और बोले कि किसी के सर को निकालकर वो दूसरा सर लगाए तो प्लास्टिक सर्जरी भी थी। वाह वजीर आजम साहब, क्या दिमाग है आपका, फैंटास्टिक, सुपर्ब। हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 51 ये कह रहा है कि हिंदुस्तान में एक साइंस का मिजाज पैदा हो। अब कौन सा साइंस का मिजाज पैदा होगा? आप जब खुद इस बात का यकीन के साथ कह रहे हैं कि स्टेम सेल रिसर्च थी, तो शायद उस जमाने में मार्स पे भी गए थे होंगे, कोई गए थे होंगे क्या मालूम। मगर पानी की खिल्लत क्यों है फिर? अगर उस जमाने में स्टेम सेल रिसर्च था, प्लास्टिक सर्जरी थी, तो फिर आज तकलीफ क्यों है? हिंदुस्तान के वजीर आजम को इस तरह की बातें नहीं कहना चाहिए। इस तरह की बातें करने से वो अपने आप को एक्सपोज कर रहे हैं। अमेरिका गए तो उनका बहुत बड़ा बाजा बजाया गया, अमेरिका गए, अमेरिका गए, क्या करे जाके। ये अमेरिकन बड़े होशियार होते हैं, बहुत खतरनाक। ओबामा क्या किया, उनको बोला चलो मिस्टर मोदी तुमको एक चीज दिखाता हूं मैं,
कहां लेकर गया? मार्टिन लूथर किंग के मेमोरियल को लेकर गया। मार्टिन लूथर किंग बहुत बड़े सिविल राइट्स के एक्टिविस्ट थे और उनसे कहा कि हुकूक इंसानी का ख्याल रखना मिस्टर मोदी, ये अमरीकी ने पैगाम दिया। और हम पूछना चाहते हैं कि वजीर आजम हिंदुस्तान छोड़ने से पहले हार्ट अटैक, कैंसर, किडनी की बीमारियों के जो दवाएं थी उसमें 100% इजाफा कैसे हो गया? क्या अमरीकी आपको प्रेशर डाले प्राइम मिनिस्टर साहब? हम वजीर आजम से पूछना चाहते हैं, आप काला धन लाने वाले हैं, लाओ, अच्छा है। मैंने पार्लियामेंट में कहा, मिस्टर प्राइम मिनिस्टर अब की बार 15 लाख, 2019 से पहले मेरे अकाउंट में 15 लाख होना, हर हिंदुस्तानी के अकाउंट में 15 लाख होना, क्योंकि आपने कहा 15 लाख आएंगे। सुब्रमण्यम स्वामी ने कहा कि 125 लाख करोड़ के ब्लैक मनी है बाहर, लेके आओ ना, कौन रोक रहा आपको? मगर वो करने से पहले हम आपसे कहेंगे, मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, सिंगापुर में बीटामैक्स कंपनी ने 45 लाख की अकाउंट खोला, आईसीआईसीआई बैंक ने 45 लाख के ऊपर 6,500 करोड़ का लोन दिया। मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, हमारे को 1 लाख का लोन नहीं मिलता, चपलां घसे जाते मुसलमानों के, दलितों के, 45 लाख पे 6,500 करोड़ का लोन मिला, वो पैसे कहां गए? केजी गोदावरी बेसिन में जो कंपनी है उनके पास अकाउंट में चले गए, कंपनी बंद हो गई सिंगापुर में। क्या आप इसके खिलाफ एक्शन लेंगे मिस्टर प्राइम मिनिस्टर? 6,500 करोड़ रुपये। मैं पार्लियामेंट में बात बोला तो बहुत से बीजेपी वाले आके बोले, क्या बोल रहे? मैं बोला, देखो एक काम करेंगे, मैं 1-2 लाख रुपया अकाउंट में डालता हूं, 45 लाख पे 6,500 करोड़ है ना, मैं 2 लाख डालता हूं, मेरे को 100 करोड़ दिला दो प्लीज। बोले ऐसा कैसा होता? मैला फिर वहां कैसा हुआ? 45 लाख पे 6,500 करोड़ रुपये, खाजा का लंगर है, लूट के लेके जाएंगे? ये ब्लैक मनी है, लेके आओ ब्लैक मनी, 100 दिन नहीं 1,000 दिन ले लो आप। मगर 2019 मई से पहले मिस्टर प्राइम मिनिस्टर, हिंदुस्तान के हर शहरी के बैंक अकाउंट में 15 लाख होना चाहिए। हमको 15 लाख होना, आप बोले, हम नहीं पूछे थे, आप बोले दे, तो हम बोले ओके। 15 लाख, 15 लाख, आप क्या क्या करना है करो, लुक ईस्ट, एक्ट ईस्ट, सब कर लो आप, मगर 15 लाख तो लाना पड़ेगा। जहां कहीं भी आप जाएंगे 15 लाख का मुतालबा होगा। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन यकीनन हमेशा से ही आरएसएस और संघ परिवार के खिलाफ थी और लड़ती रही, और इंशाअल्लाह ताला हम लड़ते रहेंगे। मेरे अजीज दोस्तों, जमात से वाबस्ता रहिए, जमात को मजबूत करिए। नौजवानों, जरूर फजर की नमाज पढ़ो, दावत दो अपनी बहनों पर, अपने ख्वातीन पर, उनको रुसवा मत करो इस तरह की बातें करके। अल्लाह कुरान में फरमाया कि दीन की दावत अच्छे अल्फाज में करो, हिकमत के साथ करो। अल्लाह हम तमाम की यहाँ पर बैठने को कबूल करे। वाखर दावान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। छः दिसंबर के दिन आप तमाम से गुजारिश की जाती है कि एक पुरामन बंद मनाइए, और किसी को जोर जबरदस्ती करके दुकानें बंद कराने का किसी को भी कोई ऑर्डर नहीं। जो नहीं बंद करता उसको छोड़ दीजिए, जो बंद करता है ठीक है, मगर हर हाल में पुरमन रहना चाहिए। और कसरत से अल्लाह की बारगाह में जिक्र करिए, दुआ करिए कि अल्लाह दोबारा उस जगह पर हमारी जिंदगियों में हम बाबरी मस्जिद को तामीर कर सकें।